ये कबूतर जो कभी किसी के अमरूद चुरा लेती है तो कभी किसी के सेब। चुराए हुए फल वो अपने प्यारे बच्चों को खिलाती है ताकि उसके बच्चे भूख से न मर जाएं। एक दिन लोग उससे अमरूद चुराते हुए देख लेते हैं और उसे डंडों से मारने लगते हैं। कबूतर बेचारी लूली लंगड़ी हो जाती है, फिर भी वो खेत से फल चुराती है क्योंकि उसके बच्चे भूखे थे। दिन ब दिन कबूतर कमजोर होती जाती है और एक दिन मर जाती है। मरते हुए भी उसको अपने बच्चों की फिक्र थी। तभी उसका दोस्त तोता उससे वादा करता है कि वो उसके बच्चों का ख्याल रखेगा। तोता कबूतर के बच्चों को खाना खिलाता और प्यार देता है, फिर भी तोता के लिए किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।